दोस्तों घुमना फिरना किसे पसंद नहीं होगा अपनी ये भागद और भड़ी जिंदगी में हम थोड़ा तो सुकुन कपन निकाली लेते हैं अपने दोस्तों के साथ परिवार के साथ सेर सपाटे के लिए निकली जाते हैं ये वो लमा होता है जो हमारी जिंदगी के सफर क सबसे उपसूरत लमा होता है लेकिन दोस्तों इस लम्हे में सड़क के किनारे लगे मिल के पत्थरों को क्या आपने कभी देखा है किसी पत्थरों पर पीला रंग होता है और किसी पत्थरों पर काला रंग किसी पत्थरों पर हरा रंग होता है और किसी पत्थरों पर नारंगी रंग होता है जबकि सभी पत्थरों के निचले हिस्से सफेद रंग के होते हैं क्या आप जानते हैं कि आखिर माइल स्टोन के ये पत्थर अलग-अलग रंगों के क्यों होते हैं तो आईए जानते हैं दोस्तों अक्सर हाईवे या किसी भी गाउं से गुजरते समय आप ऐसे पत्थर को देखते होंगे हलाकि उस पर लिखी दूरी के अलावा और किसी चीज पर खास ज्यान नहीं देते होंगे लेकिन हम आपको बता दे कि अलग-लग रंग के ये पत्थर बहुत काम क्या होते हैं जिनके बारे में बहुत कम लोगी जानते हैं दोस्तों अगर सड़क पर चलते वक्त या ड्राइव करते वक्त किनारे पर ऐसा पत्थर दिखें जिसका उपरी हिस्सा पिले रंका हो तो समझ जाएए कि आप नेशनल हाईवे या राश्री राजमार पर चल रहे हैं दोस्तों ये वो सड़क होती है जो दो राज्य को आपस में जोड़ती है लेकिन सड़क पर आपको चलते वक्त अगर हरे रंका मिल पत्थर दिखाई दे तो समझ जाएए कि आप राश्री राज्यमार पर नहीं बलकि राज्य राज्यमार के या इस्टेट हाईवे पर चल रहे हैं दोस्तो यह वह रोडोटा है जो दो जिलो को आपस में जोड़ते हैं दोस्तो यह तो हुई हरे रंक की पट्टी वाली बात लेकिन दोस्तो अगर आपको सड़क पर चलते हुए कहीं पर काले रंक या कहीं पर निले रंक के पट्टी वाले पत्थर दिखाई दे तो समझ जाए कि आप किसी बड़े सहर या जिले में आ गए है दोस्तो यह वह रोड होटा है जो किनी दो विकास खंडो या तसीलों को आपस में जोड़ता है दोस्तो आप बारी आते हैं नारंगी रंगी अगर आपको सड़क के किनारे चलते हुए कहीं नारंगी रंगी पट्टी वाला माईनिस्टो या मिल का पत्थर दिखता है तो समझ जाए कि आप किसी गाउं या फिर किसी गाउं की सड़क पर है दोस्तो यह वो सड़क होता है जो कि लिए दो गाउं को आपस में जोड़ता है दोस्तों हम यह नहीं चाहते कि आप सिर्फ हमारे बातों को सुने और समझे बलकि जब कभी भी आप अपने सुहाने सफर पर निगले तो रोट पर यह एक रंग विरंगी पत्थरों को माईस दोनों को ध्यान से देखिए और समझे कि यह क्या कहता है और हमको याद कीजिए